गेस करो दोस्तों, लंच करने हम कहाँ पर आए? उसी रेस्टोरेंट में जहाँ कल रात को खाना खाया, क्योंकि हम जितने भी रेस्टोरेंट्स में गए पिछले कुछ दिनों में, स्लोवेनिया में ये बेस्ट रेस्टोरेंट लगा है। इतना टेस्टी खाना है, वेजिटेरियन खाना है और अफोर्डेबल भी है। तो कभी लुब्लियाना में आना तो इस जगह पे ज़रूर खाना है। इसका नाम है वीडा ग्रोस्टी लीना। Pineapple, pesto, avocado cream, tempeh, spinach down there, mushroom, soba noodles. The fork and knife are made of gold now. We gold. See. And this is my favorite, actually, the grilled goat cheese. Mm. Honey It's glazed. So similar to the one we had in Rome. Yes, that was my 10 out of 10 dish. Yeah, your 10 out of 10 dish. And it's so tasty. I love it. I have to try to copy it at home. If I find a good recipe, I'll let you know. Yeah. What are you doing? I'm just following the rules. Look here. We're supposed to do this to the plants. Very good. Be careful that you're... Oh, this is allowed. Your dog can fit. Yeah, but see, he's bending down to pick it up, obviously. Oh, doesn't feel like it's bending down. Uposte va jute pravila vi parku. Havala ker skribite ca nase mesto. Havala? Havala. Hvala. Havala money. Beginning shoot. Oh my god. Dekhe park mein chalte chalte fir kya mila? Fir se free public drinking water fountain. Very delicious. Look, such a big leaf. It's as big as your face. Yeah. It's bigger than your face. Crazy. Wait. It seems like it can fall. But it's well attached, I guess. तो एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों लेक ब्लेड में। याद है कल ही आए थे यहाँ पर, हम उस एरिया में रहे थे जहाँ पे कासल दिख नहीं रहा था। अब आप कासल देख सकते हैं, वहाँ पर हम उस एरिया में शूटिंग कर रहे थे। और आज का प्लान है कि इस पहाड़ी के ऊपर जाएंगे, यहाँ से बड़ा अच्छा व्यू दिखता है लेक का। मैं बार बार हैरान हो जाता हूँ देख कर कि इसका पानी कितना क्लियर है। बता भी नहीं सकते आप कहाँ पर पानी शुरू हो रहा है, कहाँ ख़त्म हो रहा है। यहाँ पानी नहीं है, यहाँ पानी है। पानी का कलर भी देखिए कितना ग्रीनिश लग रहा है। That looks like oh my god, haunted house or something. We should not go in there, especially at night. No. जहाँ हम जा रहे हैं उसका नाम है उसोई निका। Around half an hour. जंगल बहुत घना होते जा रहा है। अब वो सारी चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी जो बेयर ग्रिल्स ने हमें सिखाई थी मैन वर्सेस वाइल्ड में। अगर प्यास लगे क्या करना है, क्या खाना है, कहाँ पर मूछना है। We don't know if there are wolves or bears. Or tigers in these forests. Very likely. Of all the things, tigers is the most likely. बीच बीच में व्यूज भी अच्छे दिख रहे हैं लेक ब्लेड के, और ये जो बीच में लेक ब्लेड के आइलैंड है। And we are only 10 minutes into the hike. Yeah, and it seems so high up already. Because it's very steep, to be honest. Yeah. Oh my gosh, look at this. What is there? Coming. Follow me.
Yeah. A tree. It's a mushroom. Oh. Oh wow. That? That's a fallen tree. Yeah. Okay. Oh, looks like there was a landslide here. There must have been a landslide here. So beautiful, huh? Yeah. That will provide us some assistance, even though we don't have the harness. Because the path is getting more and more muddy and slippery and stony. रास्ते में आगे थोड़ी सी सीढ़ी आई है, बस थोड़ी सी, बहुत थोड़ी सी. They're so vertical at this point. Unbelievable. Oh no. What happened? No, I got distracted. I was counting the stairs. I wanted it to be exact. I thought some bigger deal happened. No. Okay, I can be on the same level as you. Yeah. Look how beautiful this is. What a perfect postcard type of view. And so peaceful. Yeah, we can hardly hear any peace, any sound here. पेड़ों के roots इतनी ज़्यादा हैं कि almost stairs का काम कर रही हैं. वैसे पहुंचने वाले हैं, बस 2 मिनट की हाइक और बची है. और ये रहा इस पहाड़ी का टॉप, माला ओसोजनिका, 685 मीटर्स की हाइट पर है और बहुत ही बड़ा व्यू दिख रहा है, ऑलमोस्ट 180 डिग्री व्यू. अनफॉर्चुनेटली हमारे पास यहाँ ड्रोन नहीं है क्योंकि विंग्स टूट गए, लेकिन क्या मज़ा आता, क्या क्या व्यू दिखता. इमेजिन करो अगर ड्रोन होता है यहाँ पे. आई एम ट्राइंग टू इमिटेट अ ड्रोन. फन फैक्ट, स्लोवेनिया में इकलौता आइलैंड ये है, इसके अलावा कोई आइलैंड नहीं है पूरे स्लोवेनिया में. और एक और चीज़, कुछ महीने पहले ये पूरी लेक ब्लड का जो पानी है ये रेड कलर का हो गया था एक साइनोबैक्टीरिया की एल्गी ब्लूम की वजह से. बहुत पीसफुल है ना. हाँ बिल्कुल. तीन दिन बाद फाइनली स्वेलिंग कम हुई है, नहीं तो और बढ़ ही जा रही थी. ये पेन नहीं हो रहा था, लेकिन पेन तो सिर्फ कुछ उस टाइम पे हुआ था जब उसने स्टिंग किया था, उसके बाद से नहीं हुआ. अब 6 बज गए हैं, लेकिन हमारे सामने एक बहुत ही लंबी लंबी ड्राइव है. बड़ी लंबी ड्राइव करके अब हम वापस जाएंगे. बहुत लंबी मतलब बहुत लंबी. 5-6 घंटे से ऊपर की ड्राइव करनी है अभी हमें. गाड़ी में तेल ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है, तो तेल भरवाना पड़ेगा. ज़्यादातर यूरोपियन कंट्रीज़ में कोई खड़ा नहीं होता आपके लिए पेट्रोल भरने के लिए, आपको खुद ही करना पड़ता है ये. तो मैं क्या करूँगा, मैं बस सबसे सस्ते वाला चूज़ करूँगा, डीजल. ये लिया और उप्स, छोटी पड़ रही है रस्सी थोड़ी. मैं इसे दबाए रखूँगा जब तक ये टक नहीं बोल जाता. और यहाँ पे इंडिकेटर आ रहा है कि कितना भर रहा है, कितना फ्यूल है. और जब ये भर लूंगा मैं उस शॉप में जाऊंगा और पे करूंगा. गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज अनलाइक पुरानी ट्रिप्स, बड़े दिनों बाद हम किसी होटल में नहीं है.
बल्कि हम घर में हैं। किसके घर में? यूली के मम्मी पापा के घर में हम।